नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मदीने मेरे एक ग़ुलाम का इंतकाल हो गया। तो हज़रत जिब्रील अमीन आए थे और अर्ज़ कर रहे थे कि या रसूलल्लाह रब करीम ने 70,000 फरिश्ते को उनके जनाजे में भेजा है। 70,000 फरिश्ता जनाजे में आया है। तो हुजूर फरमाते हैं मैंने जिब्रील अमीन से पूछा कि वो क्या अमल करते थे जिसके सबब से 70,000 फरिश्ता जनाजा पढ़ने आया है। तो हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह उसे सूरह इखलास से बड़ा प्यार था। सबको आती है ना कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह इखलास से बड़ा प्यार था और वो हर वक्त पढ़ता रहता था।